Hello dear learners, I am Tion. I welcome you all in part 3 with a new lesson, how to say different sounds and pronounce words correctly. In the previous video we have learned the importance of correct pronunciation in our life. Then after, what is syllable, what is stress, and we have also learned 4 words with a correct pronunciation. और लास्ट में हमने जाना कि वर्ड के लास्ट में TION लेटर रहे तो उसे हम शन कहेंगे, शन. Now in this video we are going to learn how to pronounce different sounds, like there are 2 sounds in TION. First sound is shun, shun, like attention, and the second sound is chun, chun, like question. Then after we will learn half S sound, like status, status, not a status. Then after SH sh sound, like shopping, shopping. Then Z sound, like is नहीं. अब हम वर्ड्स को सही तरीके से बोलेंगे और हाँ, हमारे बातों से, वे ऑफ एक्सप्रेशन से ही हमारी पहचान होगी. सो आर यू एक्साइटेड टू लर्न डिफरेंट साउंड्स? आर यू? ओके, देन लेट्स बिगिन. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स अंडरस्टैंड हाउ टू प्रोनाउंस TION, शन साउंड, शन साउंड. लेट्स सी. कोई बच्चा बात कर रहा हो, उसे चुप कराना हो तो उसे हम इशारा करते हैं. एज सेम हमें इसी तरह बोलना है. लिप्स थोड़ी बाहर की तरफ आएगी और थोड़ी हवा बाहर की तरफ निकलेगी. आप भी मेरी तरह बोले शन, शन. याद रहे, हमें सन नहीं शन बोलना है, शन. फॉर एग्जाम्पल अटेंशन, टेंशन. Every student must know the value of education, education. Now let's see some words which end with TION, shun sound, like nation, nation, information, information, competition, competition, operation, operation, emotion, emotion, option, option, attraction, attraction, shun sound. But one thing we should keep in mind, if S letter comes before TION, I repeat, S letter come before TION, then we will say chun, chun, not shun. Confusion. Okay, then let's clear the confusion. एक वर्ड लेते हैं जिसमें TION से पहले S आता हो. What is QUESTION? Here we can see S letter comes before TION, so we will say question, question. Let's see some more words. Suggestion, suggestion, digestion, digestion. I hope TION, शन एंड चन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो आपको. अब हम सीख ही रहे हैं कि वर्ड्स को बोलते टाइम हमारा टोन कैसे रहेगा. सो लेट्स लर्न एंड अंडरस्टैंड सम मोर टोन्स. इन द प्रीवियस वीडियो पार्ट 1 वी हैव लर्नड हाफ S साउंड. हम स्टूडेंट नहीं स्टूडेंट बोले, स्टूडेंट. अब आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं. नाउ लेट्स लर्न सम मोर वर्ड्स विथ हाफ S साउंड. याद है ना? स्नेक, हमें स्नेक की तरह स बोलना है. एक वर्ड लेते हैं STATUS. हम स्टेटस नहीं स्टेटस, स्टेटस बोलेंगे. स्नेक साउंड, स्टेटस, स्टेटस. For example, your status is not very good in our society.
Let's see some more daily used words with half s sound, like special, special, strategy, strategy, start, start, skill, skill, stress, stress, smart, smart, scope, scope, speak, speak, style, style, statement, statement. क्लियर? अभी तक हमने TION, शन एंड चन साउंड सीखा और हाफ एस साउंड भी. नाउ लेट्स लर्न Z, Z sound. J and Z both are different sound. Like J, jug wala J, and Z like music, zik. J and Z. Let's see how to pronounce Z sound. दोनों दांतों को ऑलमोस्ट मिलाना है और दांतों के बीच टंग, जीभ को लाना है और z बोलना है. बोलते टाइम वोकल कॉर्ड वाइब्रेट करेगा और बाहर की तरफ थोड़ी हवा निकलेगी. चलिए मेरे साथ आप भी बोले एक वर्ड लेते हैं साउंड वाला, लाइक IS इज. आप भी बोले इज नहीं, इज. हाँ. Let's see 25 important words with Z sound. Size, size, because, music, music, reason, reason, example, example, was, days, days, use, his, says, has, Wednesday, Thursday, cause, husband, wise, busy, Tuesday, anxiety, choose, museum, exact, these, confuse and many more. अब लास्ट में ऐसा श साउंड सीखेंगे इन दिस वीडियो. किसी वर्ड में ऐसा श लेटर साथ में हो तो इसे हम श बोलेंगे, शरगम वाला श. वही सेम तरीके से बोलेंगे जब किसी बच्चे को चुप कराना हो, श बोलते हैं. लिप्स बाहर की तरफ आएगी और थोड़ी हवा पे बाहर की तरफ निकलेगी. अभी मेरे साथ बोले फॉर एग्जाम्पल शॉपिंग. इसे हम शॉपिंग नहीं शॉपिंग बोलेंगे, शॉपिंग. लेट्स सी सम मोर वर्ड्स विथ such साउंड. English, shop, fish, she, show, shine, sharp, push, wash, dish, shirt, shadow, etc. Let's see some more sh sound. हम सुगर नहीं शुगर बोलेंगे, sugar, passion, precious,
precious, special, special, sure, sure, pressure, pressure. इस लेसन में हमने डिफरेंट साउंड सीखा, हाउ टू प्रोनाउंस हाफ एस स साउंड, एस एच श साउंड, जेड ज साउंड, TION शन एंड चन साउंड, और बहुत सारे वर्ड्स जो हम गलत बोलते आ रहे थे। अब हमने सही चीज़ जाना और सीखा। अब हम इन वर्ड्स को हमेशा सही प्रोनाउंस करेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम और बहुत सारे ऐसे वर्ड्स लेके आएंगे जहाँ लिखा कुछ और जाता है और बोला कुछ और। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, अभी तक पार्ट 1, पार्ट 2 एंड पार्ट 3 में जो भी चीज़ें हमने सीखा वो सभी चीज़ें अब पार्ट 4 में अप्लाई करेंगे, हाउ टू से वर्ड्स इन इफेक्टिव वे। और हाँ, लास्ट थिंग, नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे और समझेंगे कि एक वर्ड PRESENT, इसे हम 2 वे में कैसे बोले कि एक का मतलब गिफ्ट और दूसरे का मतलब उपस्थित हो। और हम आई एंड आई दोनों को सही तरीके से कैसे बोलेंगे, याद रहे, दोनों को अलग वे में प्रोनाउंस करेंगे और दोनों का अलग मतलब है। Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.